तृष्णा हमेशा अपरिभाषित रही। तृष्णा हमेशा अपरिभाषित रही तुम्हारे लिए, जैसे तुम खुद एक अंतहीन तृष्णा हो। और जब भी तुमने कहा तृष्णा एक बारिश है, तब तब मेरी आंखें अबोध हो गई। बिल्कुल नहीं। मेरे स्त्री होने की सदर पर तुम्हारी कई खंडित आकृतियां स्वप्नों की तरह बिखरी हुई हैं। मेरी बेचैनी उन्हें मानवीय होने नहीं देती और तीक्ष्ण अनुभूतियां उन पर परिहास करती हैं। मैं संकेतों में अपनी उम्र की उपस्थिति की पुनर्रचना कर रही हूँ, होने और न होने की सौम्यता को बचाते हुए। और तुम अपनी प्रतिष्ठा में किसी प्राचीन दर्पण की रुंधी हुई आवाज हो, शांत, परित्यक्त और उपेक्षित। हमारी चुप्पियों की निद्रा ने कई दोपहरें अपने सर्वोत्तम बिखराव में बिताई, बिना किसी फल। अपनी दोहरी काया के नवजात शिशुओं को हमने एक साथ पोषित किया, उसी दोहरी काया से अपनी सूक्ष्म परछाइयां निर्मित की और कई रंगों में एक दूसरे की नकली काया को चुना। कि चूमना भी आकाश होना है, कि चूमना भी दरवेश होना है, कि चूमना भी नींद की मृत्यु। मेरे नीले रंग में अब भी एक मोर पंख तुम्हारी तृष्णा से परिचित है, इसे अपने नहीं माना बारिश हो। ये एक कविता है जो मेरे बचपन से जुड़ी हुई है, उसकी यादों से, और जो मेरे जो जो विभाजन को जिया। मैं कहानियां सुनती थी अपनी नानी से, अपनी बुआ से, तो उसमें विभाजन की बहुत सारी कहानियां आती थी। तो ये इसके लिए है, मेरी नानी उस त्याग के लिए, उस सच के लिए। मेरा बचपन गले तक भरा है रक्तम विभाजन के जख्मों से। मेरा बचपन गले तक भरा है रक्तम विभाजन के जख्मों से। मैंने इतनी कहानियां सुनी है नानी से 7 बरस की उम्र से, कि अब वो कतराए लोग चुपचाप बैठे रहते हैं मेरी पीठ से पीठ टिकाकर। वो कहते हैं गुस्साकर कि रक्त का हर थक्का जम गया था कच्ची सड़कों, चौराहों और सीमेंट की फूलदार छालरों की फर्श पर, जिसकी जात का फंदा टूटा था। हमारे मुंह जिन पर लगा था मुल्तान के डेरा गाजी खां की हाथ को ले जाने वाला सामान। डेरा गाजी खां मेरा पैतृक, मेरे खुद का पैतृक गांव। हमारे ऊंट जिन पर लगा था मुल्तान के डेरा गाजी खां की हाथ को ले जाने वाला सामान, बढ़िया, खजूर, मुनक्का और अखरोट, वे सब रक्त के मातम में भीड़ के पैरों तले कुचले जा रहे थे। एक नई दुल्हन की अर्शी जिसकी खातिर अरब से पश्मीना मंगवाया था, उसके दूल्हे ने मेरे व्यापारी पुरखों से कहता था इसे पहनकर वो सर्दी में बिरयानी और गोश्त पकाएगा। सिंध नदी के पास के कस्बे से आए उसके व्यापारी मित्रों ने सुबह माँ को सारी चाय देने जाते हुए इसी शहतूती रंग के पश्मीना से सर को ढकेगी और रात में इसी का पर्दा हटाएगी अपनी भरी छातियों पर से। इन कहानियों को बरसों बीत गए और मैं कविताएं लिखते हुए कभी कभी हल्का दबाव महसूस करती हूँ अपनी पीठ पर। सूरज रोज एक तंज करता है कि मैंने कितनी कहानियां और अपने पुरखों की पीली आंखें बुला दी। मैं सोचती हूँ क्या सच में ऐसा हुआ है? जब मैं खोजना चाहती थी एक कमरा लिखने के लिए, तब घर एक अलग नजरिए से किसी और चीज में तब्दील हो रहा था। जब मैं खोजना चाहती थी एक कमरा लिखने के लिए, तब घर एक अलग नजरिए से किसी और चीज में तब्दील हो रहा था। जैसे बदल जाती है मौसम के साथ त्वचा और उम्र के साथ बढ़ जाती है गर्दन पर बादामी झुर्रियां। घर जिसे होना तो था मेरे बचपन के खिलौनों से भरा,
घर जिसे होना तो था मेरे बचपन के खिलौनों से भरा, लेकिन यह लगातार छोटा और छोटा होता गया। लेकिन फिर भी मैं इसे हाथ तक नहीं लगा पाती। मेरे अन्य घर में सुतलियों से बंधी गेहूं की बोरियां और गन्नों की विशाल और रस भरी मुस्कुराहटें उन संयोगों की आप बीती थी जिन्हें अपनी कालिमा को अभी तक करुणा से देखना आता था। स्तुतियां चलती रही देश बदलने की। मेरे उपक्रम मेरे उपक्रमों में याद पिता को करना चाहती थी, लेकिन लगा यह शायद एक दुर्घटना घटी है मेरे सपनों में। इस बेअसर तरीके पर निर्भर होना इस झूठ का पुलिंदा बनाने समान था। इस बेअसर तरीके पर निर्भर होना एक झूठ का पुलिंदा बनाने समान था। वो पिता, काश तुम उतार सकते उस बोझ को जिसे उठाना नहीं सिखा सके तुम मुझे। काश कि अपने जीवन के हर फैसले से पहले मैं याद नहीं करती अपनी बुद्धि को दो चीजें। ये दो छोटी कविताएं हैं। तुम कहते हो कि मैंने तुम्हें मांसभक्षी बनाया। तुम कहते हो कि मैंने तुम्हें मांसभक्षी बनाया। मुझे लगा मैंने खुद को तुम्हें सौंप दिया था। तुम कहते हो कि मैंने तुम्हें मांसभक्षी बनाया। मुझे लगा मैंने केवल खुद को तुम्हें सौंप दिया था। तुम जीवा के होते हुए आनंद थे, मैं संतुलन की तर्पण का पाती। हम अपने अपने बीच थे। तुम इतने बोधगम्य हो जैसे समाधिस्थ बुद्ध के पास पड़ा एक कामनाहीन पत्थर। तुम इतने बोधगम्य हो जैसे समाधिस्थ बुद्ध के पास पड़ा एक कामनाहीन पत्थर। मैं तुम्हारे प्रेम में अपनी सब कोमल कविताएं वो विनम्र पत्ती बना दूंगा जो अपने पतन को पूर्व से जानती है। मैं खुद को क्षमा करता हूँ।